फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आपका स्वागत है माय सिंपल लाइफ स्टाइल किचन में। तो आज मैं बना रही हूँ एकदम सिंपल सा रेसिपी। और सामने दिवाली आने वाली है, दिवाली स्पेशल मिठाई एकदम ही सिंपल तरीके से मैंने बनाया है। तो आप लोग ज़रूर ट्राई करें इस तरीके से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना। और मेरे चैनल में नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, जिससे कि आपको नई नई वीडियो मिल सके। तो फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पर हमने कढ़ाई भी बिठा लिया है और फ्लेम को हमने अभी ऑन नहीं किया है। तो यहाँ पर देखिए हमने डाल लिया है 1 कप बेसन। तो बेसन हमने यहाँ पर लिया है 200 ग्राम के करीब। आप थोड़ा ज़्यादा भी ले सकते हैं, तो मैं 200 ग्राम से ही बनाऊँगी। तो यहाँ पर देखिए, तो यहाँ पर हमने बेसन को अच्छी तरीके से भून लेंगे और फ्लेम को भी ऑन कर लिया है। और फ्लेम को हमने रखा है लो टू मीडियम। ज़्यादा आँच नहीं देना है इसको, नहीं तो जल जाएगा। और 2 मिनट के लिए अच्छी तरीके से इसको भून लेंगे। और इसके बाद हम इसमें भुनेंगे नारियल। और नारियल आप सूखे नारियल भी ले सकते हैं, और नारियल से बहुत ही अच्छी बर्फ़ी बनती है। तो आप लोग ज़रूर ट्राई करें इस तरीके से। एकदम ही सिंपल तरीके से मैंने बनाई है। और दिवाली पर हर कोई किसी भी तरीके से ये बनाते हैं, बेसन के लड्डू हो या बर्फ़ी। तो आप लोग ज़रूर ट्राई करें इस तरीके से। तो ये देखिए, इसको 2 मिनट के लिए हम अच्छी तरीके से भून लेंगे। ये देखिए, और फ्लेम को हाई मत कीजिएगा फ्रेंड्स, नहीं तो ये जल जाएगा। तो फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पर हमने अच्छे तरीके से 2 मिनट के लिए बेसन को भून लिया है। तो चलिए इसको निकाल लेते हैं। फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पर हमने लिया है ताज़े नारियल 1 कप। आप सूखी नारियल भी ले सकते हैं, तो मैंने ताज़े नारियल ही यहाँ पर यूज़ किया है। तो 1 कप हमने लिया है ताज़े नारियल। तो इसको भी 1 मिनट के लिए अच्छी तरीके से हम इसको भून लेंगे। तो ये देखिए, थोड़ा सा कलर चेंज करेंगे इसका, जिससे इसका कच्चापन ना रहे, उसके वजह से। तो इस तरीके से हम चलाते रहेंगे। और फ्लेम को हमने लो टू मीडियम ही रखा है। अगर आप चाहे तो नॉन स्टिक की कढ़ाई के यूज़ कर सकते हैं इसमें। तो मैं इसी कढ़ाई में, तो फ्रेंड्स देखिए, यहाँ इस कढ़ाई में ही मैं बनाऊंगी बर्फ़ी को। तो चलिए, इसको भूनने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, बस 2 सेकंड की ही बात है। और नारियल जल्दी से ही ये भून जाती है। तो चलिए इसको भून लेते हैं थोड़ी देर के लिए। और थोड़ा सा हम ब्राउन कलर करेंगे इसको, ज़्यादा जलाना भी नहीं है। और इसको फ्लेम, तो इस तरीके से इसको भूनेंगे। और फ्लेम को हमने यहाँ पर लो टू मीडियम कर रखा है। तो चलिए इसको भून लेते हैं थोड़ी देर के लिए। और ये देखिए, इसका कलर भी थोड़ा थोड़ा चेंज हो रहा है। यहाँ पर देखिए, हमारा जो नारियल है भून के तैयार हो गया है। तो चलिए इसको निकाल लेते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पर 1 कप हमने लिया है चीनी। चीनी यहाँ पर 200 ग्राम लिया है हमने। आप मीठा कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम डालेंगे पानी। पानी 1/2 कप नहीं, उससे भी कम डालना है। यहाँ पर ज़्यादा पानी मत डालिएगा, ज़्यादा ही इसका घोल बनाना नहीं है। तो इसको थोड़ा ही पानी डालेंगे। और यहीं पे आप चाहे तो इलायची के पाउडर भी डाल सकते हैं। तो मैं इलायची पाउडर थोड़ा देर में ही डालूँगी इसको। तो चलिए इसको फ्लेम को ऑन कर लेते हैं और इसको उबलने देते हैं रसा को। तो ये देखिए, हमारा जो चीनी का शीरा है, इसको इस तरीके से हम चलाएंगे अच्छी तरीके से। ये देखिए, और फ्लेम को यहाँ पर हमने ऑन कर दिया है। तो ये देखिए, हमारा जो चीनी का शीरा है ये उबलना शुरू हो गया है। इसको 1 तार या 2 तार में ही नहीं रखना है, बस चिपचिपापन होना चाहिए इसमें। तो चलिए इसमें थोड़ा सा हम डालेंगे कलर। आप चाहे तो डाल सकते हैं, अगर ना चाहे तो ना डालें। तो मैंने थोड़ा सा कलर अच्छा देखने के लिए थोड़ा ही डाला है। ये देखिए, थोड़ा सा हमने कलर डाल दिया है। कलर डालने के बाद थोड़ा सा और हम उबाल लेंगे। और इसी वक्त हम डालेंगे, ये देखिए, बेसन हमने जो भून कर रखा हुआ था उसको डालेंगे। और एक बार में ही मत डालिएगा, थोड़ा थोड़ा करके डालिएगा, नहीं तो ये गुठलिया जैसे बन जाएगी। तो चलिए इसको डाल लिया है हमने, और इसको चलाते रहना है। और फ्लेम को हमने यहाँ पर रखा है लो टू मीडियम। और इसको अच्छी तरीके से चला लेंगे, जिससे कि इसको लगे नहीं तो जल जाएगा। और बेसन को इस वक्त एकदम ही नहीं छोड़ना है, नहीं तो ये जल जाएगा। तो यहाँ पर देखिए, हम डालेंगे जो नारियल हमने भून कर रखा हुआ था, नारियल को भी हम डाल लेंगे। और एकदम ही सिंपल तरीके से बनाया है फ्रेंड्स, आप लोग ज़रूर ट्राई करें। और ये देखिए, हमने नारियल को हमने डाल लिया है। और नारियल हमने लिया है 1 कप, और बेसन भी 1 कप ही लिया था। यहाँ पर दोनों समान लिया था। और यहाँ पर हम डालेंगे इलायची पाउडर। ये देखिए,
इस तरीके से हमने डाल लिया है और इसको चलाते रहना है। और बहुत ही अच्छी लगती है ये बर्फ़ी खाने में। और ये देखिए, और इसी वक्त हम डालेंगे घी। थोड़ा ही घी में आप अच्छी तरीके से इसको बना लीजिएगा, और ज़्यादा घी भी नहीं लगती है इसमें, एकदम ही कम घी में ये बन जाती है। तो इसको चलाते रहेंगे। ये देखिए, इसको छोड़ना एकदम ही नहीं है। इसका कलर देखिए बहुत ही अच्छी आई है। तो चलिए इसमें थोड़ा सा घी भी डाल लेंगे हम। फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पर हमने 1 चम्मच घी डाल लिया है, बस इतना ही डालना है बड़े चम्मच से। तो मैंने थोड़ा थोड़ा डाला है, तो भरकर हमने 1 चम्मच घी डाला है। ये देखिए, तो यहाँ पर हमने हाफ चम्मच करके घी डाला था, तो पूरा इसमें टोटली हमने घी डाला है 1 चम्मच, ज़्यादा नहीं, बस इतना ही डालना है। तो ये देखिए, इसको चलाते रहना है। इस तरीके से हम चलाते रहेंगे, इसको छोड़ना भी नहीं है। और फ्लेम को यहाँ पर हमने रखा है लो टू मीडियम। तो चलिए इस तरीके से चलाएंगे और थोड़ी देर के लिए। और हमने एक थाली लिया है, उसमें थोड़ा सा घी लगाकर हमने रख दिया था, तो उसी में हम इसको निकाल लेंगे। तो ये देखिए, हमारा जो बर्फ़ी का ये मिश्रण है बनके रेडी हो गया है। तो चलिए इसको निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए, थाली में थोड़ा सा हमने घी लगा लिया था, तो उसी में हमने निकाल लिया है और इसको अच्छी तरीके से इसी में सेट कर लेंगे। आप चाहे तो इसको 10 मिनट के लिए फ्रीज में भी रख सकते हैं, तो मैंने बाहर ही इसको रख दिया था। तो इसको 10 मिनट के लिए रखेंगे तो अच्छी तरीके से ये सेट हो जाएगा। तो इस तरीके से हम कर लेंगे, और थोड़ा सा इसमें डालेंगे ड्राई फ्रूट। तो चलिए, इसके काट कर हमने ड्राई फ्रूट इसमें डाल लिए हैं, और इस तरीके से हम इसको कट कर लेंगे। ये अभी नरम है, अगर आप चाहें कि ज़्यादा सख्त करना है तो थोड़ा देर के लिए फ्रीज़ में रख सकते हैं। तो मैंने फ्रीज़ में नहीं रखा है, बाहर ही रखा था। तो ये देखिए, ये नरम है थोड़ा। अगर आप चाहें तो इस तरीके से भी खा सकते हैं, बहुत ही अच्छी लगती है खाने में, ज़्यादा सख्त भी नहीं होगी और मुंह में डालते ही घुल जाएगी, बहुत ही अच्छी बनेगी। तो आप लोग ज़रूर एक बार ट्राई करें। तो इस तरीके से हम काट लेंगे, आप जैसे भी शेप चाहें वैसे दे सकते हैं। तो मैं इस तरीके से ही काटूंगी। तो चलिए इस तरीके से काट कर आपको सर्व करके दिखाते हैं। देखिए, यहाँ पर जो बर्फ़ी है हमारा बनकर रेडी हो गया है, और बहुत ही सिंपल तरीके से मैंने बनाई है। तो आप लोग ज़रूर एक बार ट्राई करें इस तरीके से। और बेसन बर्फ़ी, बेसन और नारियल की बर्फ़ी बहुत ही सिंपल तरीके से मैंने बनाई है, आप लोग ज़रूर एक बार ट्राई करें। और ये रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी ज़रूर बताएं, और लाइक शेयर ज़रूर करें। और मेरे चैनल में नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, जिससे कि आपको नई वीडियो आपको मिल सके। तो चलिए आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ। टाटा।